हे हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल रोचक कहानियाँ। और आज हम आपको बताएंगे तोते की चोंच की कहानी। एक जंगल में एक तोता रहता था। वह हमेशा उदास रहता था। वह अपने घोंसले में ही रहता था और अन्य तोतों की तरह वह ना तो कहीं घूमने जाता और ना ही अन्य पक्षियों के साथ खेलता ही था। वह हमेशा दुखी रहता था। एक दिन तोता उदास मन से अपने घोंसले में बैठा हुआ था। तभी वहाँ एक बंदर आया और तोते को उदास देखकर पूछा कि तुम उदास क्यों हो। तोते ने दुखी होते हुए कहा कि मुझे मेरी चोंच पसंद नहीं है। अन्य सभी पक्षियों की चोंच बहुत अच्छी और सुंदर है। बाज, कोयल, सारस, कौवा आदि सभी पक्षियों की चोंच मुझे अच्छी लगती है, परंतु मैं ऐसा क्यों हूँ। यह कहकर तोता उदास हो गया। बंदर ने कुछ देर तक सोचा, फिर उसने कहा कि तुम क्यों ना एक बार ज्ञानी काका से मिलाओ। ज्ञानी काका जंगल में सबसे बुद्धिमान तोते के रूप में जाने जाते हैं। यह तोते ने बंदर को धन्यवाद किया और ज्ञानी काका के पास तुरंत चला गया। ज्ञानी काका का जंगल के बीच एक बहुत पुराने वृक्ष की शाखा पर रहते थे। तोता वहां पहुंच अपनी समस्या ज्ञानी काका को कह सुनाई और कहा कि मुझे मेरी चोंच बहुत अटपटी सी लगती है, जबकि जंगल के अन्य पक्षी बाज, कौवा, कोयल, सारस सभी की चोंच बहुत सुंदर है। काका ने कुछ देर विचार किया, फिर अचानक उस तोते से बोल उठे, अच्छा यह बताओ, क्या तुम केचुआ और कीड़े मकोड़े खाना पसंद करोगे। तोते ने कहा कि ऐसी बेकार चीज़ तो मैं कभी नहीं खाऊंगा। काका ने फिर कहा, क्या तुम सांप, खरगोश या चूहे को खाना चाहोगे। तब तोते ने नाराज होते हुए उत्तर दिया कि काका, आप कैसी बातें कर रहे हैं। मैं एक तोता हूँ और मैं यह सब खाने के लिए नहीं बना हुआ हूँ। तोते की यह बात सुनकर काका ने मुस्कुराते हुए कहा, बिल्कुल सही कहा तुमने। मैं भी तुम्हें यही समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि ईश्वर प्रत्येक प्राणी को कुछ अलग तरीके से बनाया है। जो तुम पसंद करते हो वह तुम्हारे दोस्तों को पसंद नहीं आएगा, और तुम्हारे दोस्त जो पसंद करते हैं वह तुम्हें पसंद नहीं आएगा। सोचो, यदि तुम्हारी चोंच जैसी है वैसी ना होती तो क्या तुम अपनी पसंदीदा अखरोट खा पाते। नहीं ना। इसलिए अपने जीवन का ध्यान यह सोचने में कभी मत लगाओ कि दूसरों के पास क्या है और क्या नहीं है। बस यह ध्यान रखो कि तुम्हारे पास जो गुण हैं वह सर्वश्रेष्ठ हैं। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी दूसरों के गुणों को देखकर अपनी तुलना उससे नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ईश्वर ने प्रत्येक प्राणी के अंदर एक अलग अलग गुण दिए हैं। हमें हमेशा अपने अंदर के गुणों को पहचान कर उसका अधिक से अधिक लाभ उठाना चाहिए। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी आज की ये कहानी, प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।